ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد گرامی قدر حاضرین و سامعین, گزشتہ جمعے سے گزشتہ جمعہ کو ہم نے مضمون ایک شروع کیا تھا سورہ بنی اسرائیل کی آیات مقدسہ میں سے اس مضمون کا انتخاب کیا گیا تھا. ان آیات مقدسہ میں اللہ تبارک تعالی نے اصلاح معاشرہ کے 14 اہم اصول اور نکات بیان فرمائے ہیں. اگر کوئی فرد ان خوبصورت اصولوں پر عمل کرے تو اس کی زندگی سنور جائے گی, اور اگر کوئی گھرانہ ان اصولوں کے مطابق زندگی گزارے وہ گھرانہ خوشگوار ہوگا, اور اگر کوئی محلہ سوسائٹی اور کوئی ملک اگر ان اصولوں کو اپناتا ہے تو یقیناً دنیا میں بھی سرخروہی اور کامیابی اور آخرت میں بھی ہمیشہ ہمیشہ کی کامیابی کی ضمانت ہوگی. اور وہ پیارے اصول, وہ خوبصورت اصول ہیں کہ جب رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ طیبہ جانے والے تھے تو مدینہ منورہ میں ایک مستقل اسلامی ریاست نے قائم ہونا تھا اور ایک مستقل مملکت نے قائم ہونا تھا, تو اس مستقل ریاست اور مملکت کے کیا اصول ہونے چاہیے اللہ تبارک تعالی نے مدینہ منورہ میں جانے سے پہلے پہلے یہ اصول پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر نازل فرمائے. اور ان اصولوں کو پہلے نازل کر کے اشارہ اس بات کی طرف تھا کہ مدینہ منورہ میں آپ جائیں گے تو وہاں اہل کتاب یہود آباد ہیں, تو تاکہ پہلے سے ہی ان کو متنبہ کر دیا جائے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جس مبارک زندگی کی طرف دعوت دینے والے ہیں اس مبارک زندگی کے اصول اور اس کے اہم نکات یہ ہیں. ان اصولوں پر جو شخص عمل کرے گا اس کی دنیا بھی سنورے گی اور اس کی آخرت بھی سنورے گی. ان اصولوں میں سے پہلا اصول اور پہلا قانون کیا تھا؟ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا,
अपने घर से शुरू करें, घर से नहीं अपनी ज़ात से शुरू करें, फिर अपने घर में, फिर अपने महल्ले में, फिर अपने माशरे में सबसे पहला उसूल ये होना चाहिए कि तमाम की तमाम ज़िंदगी के हर शोबे में अल्लाह के हुक्म की बालादस्ती हो। सबसे ऊपर अल्लाह का इख्तियार, सबसे ऊपर अल्लाह का हुक्म, वक़दा रब्बुका अल्ला ताअबुदु इल्ला इय्याह, तेरे परवरदिगार ने यह फैसला फरमाया, ये हुक्म दिया कि उसके सिवा किसी की बंदगी न की जाए। और ये बात यकीनन आप जान चुके होंगे, हम अर्ज कर चुके हैं कि बंदगी की जब बात आती है तो उसका माना सिर्फ नमाज नहीं है, उसका माना सिर्फ रोज़ा नहीं है, बंदगी का मतलब अपनी सारी जिंदगी दिन रात की उस अल्लाह तबारक ताला के हुक्म के सुपुर्द कर दो, इसका नाम है बंदगी। इस्लाम हमसे ये बंदगी चाहता है कि आपकी दिन की जिंदगी, आपकी रात की जिंदगी, आपकी जलवत, आपकी खलवत, आपकी तिजारत, आपके मामलात, आपकी माशरती जिंदगी, आपकी शादियां, आपकी खुशियां, आपकी गमियां, जिंदगी का हर हर शोबा तुम अल्लाह के हुक्म के सुपुर्द कर दो, अल्लाह के हुक्म के ताबे कर दो। यह है अल्लाह ताबुदु इल्ला इया के सबसे बुलंदो बाला इख्तियार और सबसे बुलंदो बाला कदर व मंजिलत वो आपके और मेरे दिलों में सिर्फ किसकी होनी चाहिए? अल्लाह की होनी चाहिए। तो ये पहला उसूल था। तो अल्लाह तबारक ताला का हुक्म, प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह के उस हुक्म के शारे हैं, तशरीह करने वाले हैं। तो गोया के प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के उस हुक्म की तशरीह जिस तरह से अपने इरशाद से और अपने अमल से करके दिखलाई है, उसके अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा और पैरवी करना। तो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इत्तबा और पैरवी, ये पहला दर्जा और पहला उसूल हुआ। और दूसरा उसूल, अगर इस कायनात में तुम्हारे लिए सबसे बुलंद व बाला हस्ती अल्लाह और उसके रसूल के बाद अगर कोई है, वो तुम्हारे लिए माँ बाप हैं। इसलिए दूसरा उसूल ये समझाया, वबिल वालिदैन एहसाना। इस्लामी रियासत और इस्लामी माशरे और मुस्लिम घराने और एक मुसलमान की जिंदगी का दूसरा उसूल ये होना चाहिए कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बाद वो बुलंदो बाला दर्जा अपने माँ बाप को दे। वबिल वालिदैन एहसाना, इसलिए अल्लाह पाक ने तौहीद के बाद जिक्र फरमाया माँ बाप के हुकूक को। अनिश्कुरली वली वालिदै का इलैयल मसीर, सूरह लुकमान के अंदर हजरत लुकमान की नसीहतों को जिक्र फरमाया कि वो अपने बेटे को ये नसीहत कर रहे। वइज़ क़ाला लुकमानु लिबनीही वहुव यइज़ुहु या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह इन्ना शिर्का लज़ुल्मुन अज़ीम ووصينا الانسان بوالديه حملته امه وهنا على وهن وفصاله في عامين ان اشكر لي ولوالديك الي المصير। हजरत लुकमान की नसीहत आई कि ऐ बेटा, अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराना। इस नसीहत के बाद दूसरा, फिर अल्लाह ने बीच में हुक्म डाला, हमने औलादों के जिम्मे लाजम किया कि वो माँ बाप की इताअत और फर्माबरदारी करें। क्यों लाजम किया और हमने ये बात लाजम कर रखी है? अल्लाह कह रहा अनिश्कुरली वाली वालिदई का, कि तुम मेरा भी शुक्र अदा किया करो और अपने माँ बाप का भी शुक्र अदा किया करो। अपने शुक्र के साथ माँ बाप के शुक्र को अल्लाह पाक ने जोड़ा है। और फिर ये जो आयात मुकद्दसा मैंने तिलावत की हैं सूरह बनी इसराइल की, इन आयात मुकद्दसा में वालिदैन के पांच हुकूक जिक्र फरमाए। अल्लाह करे ये पांच हुकूक हमारी जिंदगी में आ जाएं, पांच अहम हुकूक। और बड़ी अजीब बात, इन पांच हुकूक में इंसानों के मुकम्मल जज्बात और मुकम्मल नफ्सियात की रियायत करके इंसानों की तरबियत की गई। ऐसा नहीं है कि कोई ऐसा हुक्म दे दिया गया हो जो हमारे लिए अमल करना मुमकिन ना हो, या तुम्हारे मिजाज के खिलाफ हो, या नफ्सियात के खिलाफ हो,
नहीं, बल्कि ये पांचों के पांचों जाब्ते और उसूल जो माँ बाप के हकूक बतलाए हैं, इनमें से हर हर हक ऐसा है जिसमें औलाद के जज्बात की और औलाद की नफ्सियात की मुकम्मल रियायत की गई। पहला उसूल क्या समझाया, इम्मा यबलुगन इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ्फिन, कि जब तुम्हारे माँ बाप में से कोई एक या वो दोनों तुम्हारी जिंदगी में अगर बुढ़ापे को पहुंच जाएं, ये नफ्सियात बताई जा रही है, क्यों कहा अगर बुढ़ापे को पहुंच जाएं, तो अगर बुढ़ापे को न पहुंचें, माँ बाप जवानी में हो, तो फिर इताअत नहीं है, फिर भी है। रुकावट यहां ये आती है कि जब बुढ़ापे को वो पहुंचते हैं तो मुमकिन है उनकी जबान से ऐसा लफ्ज निकले जो तेरे लिए अजियत का सबब बन जाए, जो औलाद के लिए तकलीफ का जरिया। ये लफ्ज कुरान के जो है ना, लफ्जों पर गौर कीजिए, इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा, कि जब दोनों में से कोई एक या दोनों अगर बुढ़ापे पर पहुंच जाएं और फिर उनकी कोई बात तुम्हें नागवार गुजरे, फला तकुल लहुमा उफ, तो जबान पर हूं उफ का लफ्ज न लाना। ये तो कुरान एक ताबीर कर रहा है कि उफ न कहना। हम उर्दू जबान में भी उफ का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, वरना हकीकत यह है कि कोई ऐसा लफ्ज न बोलना जिससे माँ बाप का दिल जख्मी हो जाए, कोई ऐसा अमल न करना जिससे माँ बाप का दिल जख्मी हो जाए, कोई ऐसी हरकत नहीं करनी जिससे माँ बाप का दिल टूट जाए। यह है फला तकुल लहुमा उफ, अदना से अदना दर्जा है, अदना से अदना दर्जा है जबान से निकलने वाले बुरे, लेकिन वो बुरा बहुत बुरा नहीं, अदना से अदना बुरा। ये अदना से अदना बुरा लफ्ज है, कुरान कह रहा है ये भी तुम्हें माँ बाप के सामने कहने की इजाजत नहीं है। फला तकुल लहुमा उफ। बहुत अहम बात है, अपनी जिंदगियों का मुहासबा करो, अपनी जिंदगियों का हिसाब करो, अपनी जिंदगियों का एहतसाब करो। ये कुरान मुकद्दस के उसूल बतलाए हुए, ये आम इंसानों के बनाए हुए कवानीन नहीं, ये उस अल्लाह परवरदिगार के बतलाए हुए जाब्ते। वो अल्लाह पाक परवरदिगार माँ बाप के जज्बात को भी जानता है, वो औलादों के जज्बात को भी जानता है, वो क़यामत तक आने वाले हर इंसान की नफ्सियात से आगाह है और वाकिफ है। तो इसलिए वो तमाम के तमाम इंसानों के मिजाजों की रियायत और तबीयतों की रियायत रखते हुए हुक्म दिया है, फला तकुल लहुमा उफ, जबान से ऐसा लफ्ज न निकले जिससे माँ को या बाप को अजियत हो। फिर दूसरी बात, दूसरा हक, वला तनहरहुमा, जब आप बात करें माँ बाप के साथ और बाप बात करने की नौबत आए, तो बात करने में यकीनन कोई तलखी भी आ सकती है। किसी मौके पर माँ की जानिब से ऐसा लफ्ज आ सकता है, बाप की जानिब से ऐसा लफ्ज आ सकता है जिससे तुम्हारे जज्बात, ए औलादो, जिससे तुम्हारे जज्बात मजरूह हों। ऐसा लफ्ज मां से हो सकता है, ये कुरान नफ्सियात बताकर तरबियत कर रहा है। ऐसा लफ्ज मां की जबान से तुम्हारे खिलाफ निकल सकता है, बाप की जबान से तुम्हारे खिलाफ निकल सकता है कि जिस लफ्ज से तुम्हारे जज्बात मजरूह हो, जिस लफ्ज से तुम्हारी नफ्सियात को ठेस पहुंचे, जिन अल्फाज से तुम्हारा दिल दुखे और तुम्हारा दिल टूट जाए। तुम्हें वो लफ्ज नहीं बोलना जिससे माँ बाप का दिल टूटे, लेकिन अगर माँ बाप ने ऐसा लफ्ज बोल दिया जिस लफ्ज से तुम्हारा दिल टूटे, वला तन हर हुमा,
झिड़कने की इजाजत नहीं है, बदतमीजी से पेश आने की इजाजत नहीं है, घूर कर देखने की इजाजत नहीं है, तेज निगाहों से देखने की इजाजत नहीं है, तुर्श निगाहों से देखने की इजाजत नहीं है, आगे चलने की इजाजत नहीं है, हाथ से इशारे करके बात करने की इजाजत नहीं है। ये कुरान तरबियत कर रहा है। जिस माशरे के अंदर ये खूबसूरत उसूल जिंदा हो जाएं, वहां क्यों औलादों और मां बाप के दरमियान में तलखियां हों। अगली नशस्त में इंशाल्लाह मैं ये भी जिक्र करूंगा कि औलादों के क्या हुकूक है, वो अगली नशस्त में वो बात भी आएगी। लेकिन आज ये पांच उसूल और जाब्ते जो अल्लाह ने जिक्र फरमाए सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 23 के अंदर, इन उसूलों को मद्देनजर रखें और अपनी जिंदगी का एहतसाब करें। और मैं ये बात कहां करता हूं कि कुरान मुकद्दस की ये आयात ये हमारे लिए आईना की मिसल हैं, ये आयात हमारे लिए आईने की तरह हैं, आईने में हम अपना चेहरा देख के अपने चेहरे के दब्बे दाग दूर करते हैं, ये आयात हमारे लिए आईने की मानद हैं। इन आयात को समझकर पढ़कर अपनी जिंदगी का एहतसाब करें और हिसाब करें और अपने अंदर की खामियां दूर कर ले भाई, उस वक्त के आने से पहले पहले के जिस दिन अल्लाह की अदालत हो और बाप भी सामने खड़ा हो, मां भी सामने खड़ी हो और मां और बाप के सामने उस वक्त अल्लाह की अदालत में फैसला मां बाप के हक में हो और औलाद को जहन्नम का फैसला सुनाया जाए। तो इसलिए फरमाया वला तनहरहुमा, झड़कने की इजाजत नहीं है। मैंने अर्ज किया कि क्यों कहा वला तनहरहुमा, ऐन मुमकिन है, हो सकता है कि मां ने ऐसा लफ्ज बोला है जिससे तेरे जज्बात को ठेस पहुंचे, बाप ने ऐसा लफ्ज बोल दिया है जिससे तेरी इज्जत मजरूह हो, तो क्या उन्होंने जुल्म किया, ज्यादती की, तो क्या ज्यादती का जवाब मैं दे सकता हूं? नहीं, ज्यादती का जवाब आप नहीं दे सकते। ये वो मैदान है जहां जंग जीतनी ही नहीं है, ये वो मैदान है कि जहां हारना ही हारना है, ये वो मैदान है कि जहां हार कर जीत है, जहां जीत कर जीत नहीं है। दुनिया में ऐसे मैदान भी होते हैं कि जहां लेट जाता है इंसान, हार कर भी अल्लाह तबारक ताला उसको कामयाबी और सुरखुर अता किया करता है। जिन्होंने इस्लाम की खातिर अपनी जानों के नजराने पेश कर दिए और खून में लथपथ हो गए थे सहाबाए किराम रजी अल्लाह अन्हुम अजमाइन, उस वक्त वो कह गए थे फुज्तु व रब्बिल काबा, अल्लाह की कसम हम तो कामयाब हो गए, हम तो कामयाब हो गए। तो मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि ये मैदान है ही नहीं है, ये बात तलख करने का मैदान है ही नहीं है, ये तुर्की बतुर्की जवाब देने का मैदान है ही नहीं है, ये मुनाजरे का मैदान है ही नहीं है, ये मुबाहसे का मैदान है ही नहीं है, यहां हारना ही हारना है, यहां जीतने का तसव्वुर ही नहीं है। इसलिए फरमाया वला तनहरहुमा, झड़कना नहीं। मुमकिन है आपका इल्म ज्यादा हो गया हो, मुमकिन है आपकी मालूमात ज्यादा हो गई हो मां बाप से, मुमकिन है आपकी समझ बूझ मां बाप से ज्यादा हो गई हो, मुमकिन है मां बाप का जो फैसला हो या जो कुछ कहना हो वो गलत हो, आप दुरुस्त हो, लेकिन झिड़कने की इजाजत नहीं। एक शख्स ने आके पूछा, लेकिन रसूल वह इन जलामा, अगर मां बाप जुल्म करें तो? आपने फरमाया वह इन जलामा, हाँ अगर मां बाप जुल्म करें तो भी झिड़कना जायज नहीं है, तो भी आपको जवाब देना जायज नहीं। फिर उसने पूछा वह इन जलमा, लेकिन रसूल अगर जुल्म करें तो? आपने फरमाया वह इन जलमा, जुल्म करें तब भी जायज नहीं है। वह इन जलमा, तीन बार कहा वह इन जलमा, वह इन जलमा, वह इन जलम, अगरचे जुल्म करें, अगरचे जुल्म करें, अगरचे जुल्म करें, नहीं तुम्हें झड़कने की इजाजत है। वला तकुल्लहुमा उफ्फिन वला तनहरहुमा, तीसरा उसूल समझाया वकुल्लहुमा कौलन करीमा, बात करने का सलीका सिखाया, मां बाप के सामने बात करने का सलीका सिखाया। वकुल्लहुमा कौलन करीमा, अदब से बात करो, बस अदब से बात करो। हजरत सईद बिन मुसय्यिब रहमतुल्लाह अलैह
इस अदब की तशरीह में फरमाते हैं, कुरान कहता है वकुल लहुमा कौलन करीमा, कि मां बाप के सामने इसका तर्जमा आप ये करें, अदब से बात करो। तो क्या है अदब से बात करना? फरमाया आप यूं समझ लो कि एक आदमी गुलाम हो और वो ऐसे आका से बात कर रहा हो जो बाइख्तियार भी हो और सख्त मिजाज भी हो। तो बताओ वो गुलाम अपने बाइख्तियार सख्त मिजाज बदतमीज आका से किस लहजे में बात करेगा? जिस लहजे में ये गुलाम अपने बदतमीज आका सख्त मिजाज आका से बात करता है, बाइख्तियार से बात करता है, वो चाहे उसको थप्पड़ लगाए, वो आका चाहे उसे जूता लगाए और चाहे तो उसे डंडा लगाए, चाहे तो उसे धुधकार दे, वो सब कुछ उसका इख्तियार है। उस बाइख्तियार शख्स के सामने आदमी जिस तरह से बात करता है उससे भी ज्यादा बाअदब बात करे माँ बाप के सामने, उससे भी ज्यादा। तो मेरे दोस्तों अहबाब जवान, चूंकि आज इल्म का दौर है, टेक्नोलॉजी का दौर है, इल्म तो नहीं कहेंगे मालूमात कहेंगे, तरक्की याफ्ता ज़माना है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो जवानों को आती हैं माँ बाप को नहीं आती, बूढ़ों को नहीं आती, बूढ़ों ने वो सीखी नहीं, वो ज़माना और था, आज जवानी का ज़माना, आज ज़माना और है। जवान तैश में आ जाता है, गुस्से में आ जाता है, जज्बात में आ जाता है और कह के यूं कहता आपको तो कुछ पता ही नहीं है, माँ को कह देता है तुम्हें तो कुछ पता ही नहीं है, तुमने तो ये पढ़ा ही नहीं है। अरे भाई मैं फिर कहूँगा ये मुनाजरा जीतने का नहीं है, ये मुनाजरा हारने का है, इस हार में कामयाबी है। इसलिए वकुल लहुमा कौलन करीमा, अदब से बात करो। चौथा उसूल समझाया वख़फ़िद लहुमा जनाह ज़ुल्ल मिन अर्रहमा। कुरान में कभी भी एक हर्फ क्या, एक लफ्ज, एक नुक्ता, एक जर्रा भी इजाफी नहीं आता। कुरान नपे तुले अल्फाज लेके आता है, नपे तुले अल्फाज, इंसानों की मिजाज की रियायत रखते हुए। तो क्या फरमाया वख़फ़िद लहुमा जनाह ज़ुल्ल, अपने आप की, अपने आप को माँ बाप के सामने जलील रुसवा करके बिछा दो। इंतहाई हद दर्जे की जिल्लत, हद दर्जे की आजिजी, हद दर्जे की तवाज़ो। अच्छा ये तवाज़ो किसी गजब और गुस्से में या माँ या बाप के रोब और दबदबे की वजह से? नहीं नहीं नहीं, मिनर रहमा, शफकत की वजह से। कुरान कहता है शफकत करो। अब ये शफकत की बात क्यों कही है? शफकत तो बाप औलाद पर किया करता है, मां बाप की शफकतें होती हैं औलादों पर। तो यहां शफकत का लफ्ज इशारा इस बात की तरफ है, इधर है बुढ़ापा। अब बुढ़ापे में तीन मसाइल आ गए। पहला मसला बुढ़ापे में ये आ गया कि इस बुढ़ापे की वजह से बसा औकात चिड़चिड़ापन हो जाएगा और उस चिड़चिड़ेपन से औलादों को ठेस पहुंचेगी। ये कुरान बता रहा है ऐसा हो सकता है। नंबर दो, जिस्मानी ताकत में मां बाप कमजोर हो जाएंगे तुम्हारे से। जैसे एक जमाना था तो तुम बचपन में थे, तुम कमजोर थे और मां बाप ताकतवर थे, तो उस कमजोरी के जमाने में, तेरी कमजोरी के जमाने में मां बाप को जब जवानी थी और ताकत हासिल थी तो तेरे ऊपर शफकत किया करते थे, आज वही शफकत तुझे वापस लौटानी है, आज वही शफकत वापस लेके आनी है। और फिर मुमकिन है इस बुढ़ापे में मां बाप माल में, खिदमत में, तमाम चीजों में तेरे इस तरह से मोहताज बन जाएं जिस तरह से तू बचपन में मां बाप का तमाम चीजों में मोहताज था। तो इसलिए लफ्ज रहमत इशारा इसकी तरफ कर रहा है कि जिस तरह से बचपन में इन्होंने तेरा ख्याल रखा, तेरी माली जरूरत भी पूरी की, तेरी जानी जरूरत भी पूरी की और तुझे भूखा नहीं होने दिया, तुझे नंगा नहीं होने दिया, तेरी इज्जत का ख्याल रखा, तेरे जज्बात का ख्याल रखा, तेरी जरूरियात का ख्याल रखा,
तेरी ख्वाहिशात का ख्याल रखा, तू ऐसे ऐसे मुतालबात भी तो करता था कि माँ बाप के लिए पूरा करना मुमकिन नहीं होता था। हैसियत माली नहीं थी, गुंजाइश नहीं थी, लेकिन माँ बाप तुझे बहला लेते थे, तुझे कभी तल्ख जवाब नहीं देते थे। तो हो सकता है इस बुढ़ापे के जमाने में मां तुझसे कोई ऐसा मुतालबा कर बैठे, बाप कोई ऐसा मुतालबा कर बैठे जो तेरी हैसियत से ज्यादा हो, तू ना पूरा कर सकता हो। तेरा अपना अहल अयाल है, तेरा अपना खानदान है, कुंबा है, अपनी बीवी बच्चों को तू पालता है, लेकिन तेरे लिए ये हरगिज जायज नहीं है कि इस मौके पर उन्हें तू लावारिस छोड़ दे, उनकी तू ख्यालदारी न करे, उनकी तू तुतेमारदारी न करे, उनकी तू माली खिदमत न करे, उनकी तू जानी खिदमत न करे, ये किसी तरह से भी तेरे लिए जायज नहीं है। अच्छा चलो, ये सारी चीजें नहीं है, अल्लाह पाक ने हैसियत अच्छी रखी है मां बाप को भी, उनको भी माल दिया हुआ है, माली जरूरत भी नहीं है, जिस्मानी जरूरत भी नहीं है, तब भी औलाद को मां बाप के पास जाकर बैठना, वक्त देना, यह भी सवाब है। इस वक्त उनको दिल बहलाने की जरूरत है, वो दिल बहलाना उनका, वो तेरी इस वक्त की जरूरत है। आज इसको तू करेगा तो कल तेरी औलादें जब जवानी को पहुंचेंगी और तू बुढ़ापे में पहुंचेगा तो फिर औलादें भी तेरे साथ इसी तरह का हुस्ने सुलूक करेंगी। इसलिए फरमाया वख़्फ़िज़ लहुमा जनाह ज़ुल्ल मिनर रहमा। और पांचवा हक बताया वक़ुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। ये तो सारी जिंदगी का हक है, ये चार हुकूक जो थे ये सिर्फ जिंदगी से मुताल्लिक थे जब तक माँ बाप जिंदा है। अब ये जो पांचवा हक है ये हमेशा के लिए, क्या माँ बाप के लिए दुआ करनी है। लेकिन दुआ भी क्या खूब दुआ सिखाई, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, अल्लाह उन पर रहम फरमा। बात वही रहम की आई है, अल्लाह उन पर रहम फरमा। क्यों रहम फरमा? अल्लाह इसलिए रहम फरमा कि मैं छोटा सा था तो उन्होंने मेरी बड़ी अच्छी तरबियत की है। चलो कुछ नहीं तरबियत की मां बाप ने, खराब तरबियत की है, बुरी तरबियत की है, तब भी औलाद के जिम्मे लाजिम और वाजिब और जरूरी है कि ये दुआ करे। दो दुआएं अल्लाह तबारक ताला ने अपने प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ी ताकीद के साथ सिखाई। क्या? एक दुआ कुल रब्बी ज़िदनी इल्मा, आप अल्लाह से मांगा करें कि अल्लाह मेरे इल्म के अंदर इजाफा फरमा। दूसरी ये दुआ कुल, ए नबी आप अल्लाह से मांगा करें रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, ए अल्लाह मेरे मां बाप पर मेहरबान हो जा, रहम फरमा, इसलिए कि उन्होंने बचपन में मेरी अच्छी तरबियत की। जिसने सारे हुकूक अदा किए लेकिन अगर उसने दुआएं मां बाप के लिए नहीं की, उसने कोई हक अदा नहीं किया। ये दुआ करना मुस्तकिल हक है, मां बाप की जिंदगी में भी और मां बाप के मरने के बाद भी ये मुस्तकिल हक है, मुस्तकिल हक है। इससे खुलासी नहीं। इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया कि जिस आदमी ने सारे हुकूक अदा किए लेकिन अगर आखिरी वाला हक उसने छोड़ दिया, उसने दुआएं ना की मां बाप के हक में, और रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा उसने ये दुआ न की, तो उसने गोया के हक नहीं अदा किए मां बाप के। तो ये पांच हुकूक है। यहां कुरान की इन आयात मुकद्दसा में सूरह बनी इसराइल की आयात में अर्ज कर रहा था कि अल्लाह पाक ने इस्लामी माशरे के ये 14 नुकात और उसूल यहां जिक्र फरमाए कि एक आदमी अपने घर को इन उसूलों पर अपने घर को लाके खड़ा कर सकता है। इस्लामी रियासत के ये खूबसूरत और मुबारक उसूल हैं, जिनमें पहला उसूल गुज़श्ता जुमा और उससे गुज़श्ता जुमे हम बयान कर चुके थे, वो कज़ा रब्बुका अल्ला ताअबुदु इल्ला इय्याह, कि सबसे बुलंदतर बालादस्ती अल्लाह के हुक्म को होनी चाहिए। दूसरा हुकूक अल्लाह ने तौहीद के बाद प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हुकूक के बाद मां बाप के हक को जिक्र फरमाया, वबिल वालिदैन एहसाना, मां बाप के साथ हुस्ने सुलूक करना। फिर पांच हुकूक मां बाप के जिक्र फरमाए, नंबर एक इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबर अहदहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ, ऐसा लफ्ज मत बोलना जिनसे जिस लफ्ज से मां बाप को तकलीफ हो, अजियत हो, उनके जज्बात मजरूह हो, ऐसा लफ्ज कभी ना बोलना।
नंबर दो, वला तनहर होमा, अगर वो कोई बात में गुस्सा कर जाएं और कोई तलखी इख्तियार कर ले आपको झड़कने की इजाज़त नहीं है। नंबर तीन, वकुल लहुमा कौलन करीमा, आप अदब से बात करो, अदब से एहतराम से बात करो। नंबर चार, वख़फ़िज़ लहुमा जनाहा ज़ुल, उनके सामने आजिज़ी इख्तियार करो, बिछ जाओ उनके सामने और माँ बाप के सामने जीतने की कोशिश ना करो, हार जाओ, इसी में तुम्हारे लिए कामयाबी है। और नंबर पाँच, ये दुआ करते रहा करो, रब्बर हम हुमा कमा रब्बयानी सगीरा। ये पांच हुकूक जिक्र फरमाए। अब मां बाप की इताअत और फरमाबरदारी के दुनिया में क्या फायदे हैं, और अगर इताअत और फरमाबरदारी नहीं करेगा तो दुनिया में क्या नुकसान है? आखिरत में नुकसान तो है ही है, आखिरत में इताअत के फायदे तो है ही हैं, लेकिन दुनिया में क्या है? इंशाल्लाह आइंदे जुमे को हम इस पर बात करेंगे। वा आखिर दौर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।